हे वेलकम व्यूअर्स, माय नेम इज फार्मा बॉय और मैं एक फार्मासिस्ट हूँ। आज बात करेंगे गल्फाडिल कफ सिरप के डोज के बारे में। अगर आपका जो बच्चा है वो 2 से 5 साल तक की एज का है तो आपको उन्हें हाफ जो है वो टीस्पून ये सिरप देना है। देन 6 से 12 साल तक के बच्चों के लिए आपको एक जो है वो टीस्पून का ये सिरप देना है, और 12 से 12 साल तक के बड़े बच्चों के लिए और एडल्ट लोगों के लिए इसका डोज जो है वो है 2 टीस्पून।